ये है जम्मू का फेमस टिक्की वाला कुलचा। हमारी लास्ट वीडियोस में बहुत से व्यूअर्स ने कमेंट किए थे कि इसे एक बारी ज़रूर ट्राई करना, तो हम आ गए थे इसी की कवरेज के लिए। और आइए देखें, पहले सर्विंग देखिए। ये प्रॉपर इसमें चने वगैरह डाल के देते हैं, साथ में ये चटनी है, इमली की चटनी, अनारदाने की चटनी, ऊपर प्याज डाल के प्रॉपर सर्विंग की जाती है। हमें हमारे व्यूअर्स ने रिकमेंड किया था, उन्हीं के कहने पे कर रहे हैं और ये बाइट आ चुकी है हमारी। सो बात करें इसके टेस्ट की, तो यार इनकी टिक्की प्रॉपर क्रिस्पी थी, साथ में चने और चटनी, इसका कंबाइंड टेस्ट बड़ा ज़्यादा अमेजिंग था। तो हम अपने सारे व्यूअर्स को थैंक्स कहना चाहते हैं जिन्होंने हमें ये लोकेशन रिकमेंड की थी। और भी ऐसी लोकेशंस होंगी तो हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं, और जिन्होंने ट्राई नहीं किया जाके ट्राई करो। लोकेशन की बात करें तो ये पड़ता है पुरानी मंडी में, कैसीनो स्वीट्स है उसके बिल्कुल सामने ये अपना स्टॉल लगाते हैं। और जम्मू के ऐसे और अपडेट्स के लिए फॉलो करते रहना शिवा सोल ब्लॉग्स को।